सुबह उठते ही छींकें शुरू हो जाती हैं और एलर्जी रिपोर्ट्स क्लियर है, तो प्रॉब्लम एलर्जी नहीं, रात भर का कंजेशन है। ये 4 प्रैक्टिसेस से नाक और प्राण दोनों क्लियर हो जाएंगे। सबसे पहले मेरी दादी का नुस्खा, सर ढको, स्क्वाटिंग पोजीशन में बैठो और 1 ग्लास गर्म पानी पियो। जल नीति से रात भर की म्यूकस को फ्लश करो। सॉफ्ट कपालभाति 3 सेट 60 स्ट्रोक्स ब्रेथ चैनल्स को ओपन करता है। और लास्ट मरमा टैपिंग, 10 सेकंड के लिए प्रेस करो, 10 बार रोल करो और 10 बार पल्सेटिंग टैप करो। 7 दिन ट्राई करो और छींकें बंद हुई तो कमेंट्स में बताओ।